أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا ٹاپک تھیورم نمبر 5 یونٹ 9 اسٹیٹمنٹ اس کی ہے ٹو کارز آف اے سرکل وچ آر ایکو ڈسٹنس فرام دی سینٹر آر کانگروئنٹ. اردو میں دائرے کے دو بطر جو مرکز سے مساوی الفاصلہ مواصل ہوتی ہے. اب اس میں ایک چیز گیون ہے, ایک چیز ہم نے پروو کرنی, ایک معلوم ایک مطلوب. تو انگلش میں اگر آپ دیکھیں تو ٹو کارز آف اے سرکل وچ آر ایکوی ڈسٹینٹ فرام دی سینٹر, تو سینٹر تک جو چیز ہے یہ گیون میں آ جائے گی. پروو کیا ہے, ٹو پروو کیا کرنا ہے, دے آر کانگروئنٹ. تو یہ پروو. اسی طرح اردو میں اگر دیکھیں تو دائرے کے دو بطر جو مرکز سے مساوی الفاصلہ, یہ مستے والے نے دے دیے کہ یہ دو بطر آپس میں مساوی ہیں, مرکز سے ان کا فاصلہ مساوی ہے. اگر مرکز سے ان کا فاصلہ مساوی ہے تو ثابت ہم نے یہ کرنا ہے کہ یہ آپس میں کیا ہوں گے, متماثل. تو سب سے پہلے ڈائیگرام بناتے ہیں. ڈائیگرام میں آپ دیکھیں آپ نے کیا بنانا ہے, اسٹیٹمنٹ کو پڑھنا ہے. اسٹیٹمنٹ میں کس چیز کا ذکر ہے, اسٹیٹمنٹ میں دو کارز کا ذکر ہے اور وہ کارز ایسے ہیں کہ ان کا سینٹر سے ڈسٹینس کیا ایکول ہے. تو ڈائیگرام میں آپ نے دو کارز بنانے ہیں جن کا سینٹر سے فاصلہ کیا ہو, ایکول ہو. ٹھیک, تو سپوز یہ دو کارز میں بنا رہا ہوں, پہلے کا نام رکھ لیتے ہیں اے بی اور دوسرے کا نام رکھ لیتے ہیں سی ڈی. ٹھیک ہے, یہ دو کارز اس طرح میں نے بنائے کہ ان کا او سے فاصلہ کیا ہے, ایکول ہے. تو اگر بسنے والا کہتا ہے کہ اگر ان کارز کا او سے فاصلہ ایکول ہو تو آپ ثابت یہ کریں کہ یہ آپس میں کیا ہوگی, کانگروئنٹ ہوں گے. تو اے بی اور سی ڈی کو ہم نے ثابت کرنا ہے کہ یہ آپس میں کانگروئنٹ ہیں, متماثل ہیں. تو معلوم میں کیا چیز آ جائے گی, اے بی اور سی ڈی کا مرکز او سے فاصلہ مساوی ہے. مطلوب میں کیا لکھیں گے کہ اے بی اور سی ڈی آپس میں کانگروئنٹ ہیں یا متماثل ہیں. تو سب سے پہلے گیون لکھتے ہیں. میں اس مسئلے کو, اس سے پہلے جتنے بھی تھیورم کیے میں نے اردو میں لکھا ہے, تو اس مسئلے کو میں انگلش میں لکھتا ہوں, اردو میں ساتھ ساتھ وضاحت کر دوں. تو سب سے پہلے آ جائے گا گیون. گیون میں آپ لکھیں گے ان اے سرکل, ان اے سرکل وتھ سینٹر او, وتھ سینٹر او ٹو کارز, ٹو کارز, ان کارز کے نام کیا ہیں, اے بی اور سی ڈی. اے بی اینڈ سی ڈی آر ایکوی ڈسٹینٹ, آر ایکوی ڈسٹینٹ فرام دی سینٹر. یہ آ جائے گا گیون میں, فرام دی سینٹر. اس کے بعد ٹو پروو, ٹو پروو جی اردو میں کیا لکھیں گے, ایک دائرہ جس کا مرکز او ہے اس میں دو وتر اے بی اور سی ڈی مرکز سے مساوی الفاصلہ, ایکوی ڈسٹینس فرام دی سینٹر, ساتھ او لکھنے زیادہ بہتر ہے. تو یہ گیون آ گیا. اس کے بعد ٹو پروو کیا کرنا ہے کہ اگر مرکز سے ان کا فاصلہ مساوی ہے تو آپ ثابت کیا کریں کہ اے بی اور سی ڈی آپس میں متماثل ہیں یا کانگروئنٹ ہیں. آپ لکھیں گے میئرمنٹ اے بی از ایکول ٹو میئرمنٹ سی ڈی, اے بی اور سی ڈی کی میئرمنٹ کیا ہے, آپس میں ایکول ہے. تو یہ پروو کرنی ہے. اس کے بعد کنسٹرکشن پہ آ جائیں. کنسٹرکشن, کنسٹرکشن میں ہم کیا کرتے ہیں, ڈائیگرام میں ہم کچھ اضافہ کرتے ہیں, ایسا اضافہ جس کی مدد سے ہم مسئلے کو ثابت کر سکیں. تو کنسٹرکشن میں نمبر ون پہ آپ یہ کریں کہ او کو اے سے اور او کو سی سے ملا دیں. یہ جی, جوائن او ٹو اے اینڈ سی, یہ نمبر ون پہ ہو گیا. نمبر ٹو پہ آپ اس طرح کریں کہ او سے نیچے پرپینڈیکولر ڈرا کریں, اے بی وتر جو ہے اس کے اوپر عمود کھینچیں, اسی طرح او سے اوپر جو سی ڈی وتر ہے اس کے اوپر آپ عمود کھینچیں, یہ دو عمود گرا لیں, اینڈ 90 کا اینگل ہوگا یہاں پہ. ان عمودوں کے نام رکھ لیں. تو یہ جو پہلا ہے اس کو او ایچ کہہ دیتے ہیں, دوسرا جو ہے اس کو او کے کہہ دیتے ہیں. یہ نمبر دو پہ آ جائے گا. کنسٹرکشن میں آپ لکھیں گے ڈرا او ایچ پرپینڈیکولر اے بی, اینڈ دوسرا کانسیپٹ او کے پرپینڈیکولر سی ڈی. تو دو کام کر لیا ہوں کنسٹرکشن میں. تیسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے
ये तो दो एंगल बने, इनको नाम दे दें, ये एंगल वन हो जाएगा, ये एंगल टू हो जाएगा। आप लिखेंगे नेम एंगल, नेम एंगल वन एंड टू अकॉर्डिंग टू द फिगर, शक्ल के मुताबिक जावियों को नाम जाविया एक और जाविया दो दिए। तो गिवन टू प्रूव कंस्ट्रक्शन, इसके बाद प्रूफ पे आते हैं। तो प्रूफ आ जाएगा, प्रूफ में दो चीजें हैं, एक स्टेटमेंट, स्टेटमेंट और इसके सामने आ जाएगा रीजंस। यहां पे एक स्टेटमेंट लिखेंगे और सामने उसकी रीजन बताएंगे, बयानात दलाइल। अब प्रूफ के अंदर आपने करना क्या है, देखिए हमने साबित करना है कि ये ए बी और सी डी आपस में, ए बी और सी डी आपस में मुतमसल, ये हमारा मतलूब है, प्रूफ हमने ये करना है। इसके लिए हम करेंगे क्या, इसके लिए पहले हम ये साबित करेंगे कि ये ए एच और ये सी के आपस में क्या है, इक्वल है। अब देखें ए एच जो है ये ए बी का हाफ है, क्योंकि ओ एच परपेंडिकुलर है और परपेंडिकुलर जो है सेंटर से परपेंडिकुलर किसी कार्ड को हाफ करता है, तो उसका मतलब है ए एच ए बी का हाफ है। इसी तरह सी के जो है ये सी डी का हाफ है, क्योंकि ओ के भी हमने क्या किया, परपेंडिकुलर ड्रा किए। तो अगर हाफ मकदारें इक्वल हों तो वो पूरी मकदार भी आपस में क्या होती है, इक्वल होती है। तो हम सबसे पहले हम ये साबित करेंगे कि ए एच और सी के आपस में इक्वल है। अब ये दो साइडें, ठीक है, तो दो साइडों को इक्वल साबित करने के लिए हम ये करते हैं कि उनकी जो ट्राइंगल्स हैं उनको हम इक्वल साबित करते हैं। और ट्राइंगल्स को इक्वल साबित करने का ये तरीका है कि हम उनकी करस्पॉन्डेंस लेते हैं और नीचे फिर तीन चीज़ें हम उनकी साबित करते हैं कि वो आपस में इक्वल हैं। तो ट्राइंगल की करस्पॉन्डेंस सबसे पहले लेंगे, नीचे वाली जो ट्राइंगल है इसका नाम है ए एच ओ और ऊपर वाली है सी के ओ। तो आप लिखेंगे ट्राइंगल ए एच ओ करस्पॉन्डिंग ट्राइंगल सी के ओ, सी के ओ। अब इसमें देखिए तीन चीज़ें साबित करनी। अब एक चीज़ ध्यान में रखना कि ये ट्राइंगल्स कौन सी हैं, राइट एंगल्स, एक एक एंगल इनका 90 का है। तो ऐसी ट्राइंगल्स जिनका एक एंगल 90 का उनको कहते हैं राइट, राइट एंगल ट्राइंगल। तो ये चीज़ ध्यान में रखें। अब नीचे तीन चीज़ें कौन सी जी, देखें इसका ये जो ए ओ है ये इसके सी ओ के इक्वल है, क्योंकि ए ओ भी रेडियस है और सी ओ भी क्या है, रेडियस है। तो किसी दायरे के तमाम रेडियस आपस में इक्वल होते हैं, तो ये सबसे पहले आ जाएगा। तो आप लिखेंगे ए ओ कॉन्ग्रुएंट टू सी के, इसकी आप रीज़न लिखेंगे कि रेडियाई ऑफ सेम सर्कल, एक ही सर्कल के ये रेडियस हैं, सेम सर्कल, तो ये आपस में इक्वल होंगे। इसके बाद इसका ओ एच, ओ से लेके एच और ओ से लेके के, ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। देखिए ओ से लेके एच तक जो डिस्टेंस है ये ए बी कार्ड का डिस्टेंस है इस सर्कल से, इस सेंटर से। इसी तरह ओ के जो है सी डी का डिस्टेंस है सेंटर से। तो ये तो मसले वाले ने खुद पहले हमें दे दिया, ये गिवन है कि ये दोनों कार्ड जो है इनका सेंटर से फासला क्या है, इक्वल है, तो ये तो गिवन है। तो लेकिन ओ के, ओ एच इज कॉन्ग्रुएंट टू ओ के, इसके सामने लिखते हैं गिवन, ठीक है। उसके बाद ये एंगल वन 90 का है, एंगल टू इसका 90 का है, तो ये दोनों एंगल 90s के हैं, ये आपस में इक्वल होंगे, एंगल वन इज कॉन्ग्रुएंट टू एंगल टू। तीन चीज़ें होगी। अब तीन चीज़ें हमने साबित कर दिया कि इनकी आपस में इक्वल है। तो जब करस्पॉन्डिंग के बाद तीन चीज़ें आप बराबर साबित करते हैं तो वो मुसलसल आपस में कॉन्ग्रुएंट साबित हो जाती हैं, मुसलसल आपस में बराबर साबित हो जाती हैं। तो बस मुसलस ए एच ओ कॉन्ग्रुएंट होगी मुसलस सी के ओ। अब दो मुसलसलें अगर कॉन्ग्रुएंट हो जाएं तो उनके तमाम ज़िले और तमाम जावी आपस में क्या होते हैं, बराबर। इसका मतलब है कि इस ट्राइंगल का ए एच और इसका सी के आपस में क्या होंगे, इक्वल। आप लिखेंगे ए एच इज कॉन्ग्रुएंट टू सी के। अच्छा ये ऊपर कुछ रीजंस हमारी रहेगी, इनके सामने लिखते हैं आप राइट एंगल, ये जो एंगल आपने, और ट्राइंगल जो हैं ये किस तरह कॉन्ग्रुएंट हुई, देखें ये एक एक साइड आपने ली और एक एक इनका हाइपोटेन्यूज लिया, तो ये राइट एंगल है। राइट एंगल की अगर आप लेते हैं करस्पॉन्डिंग, उनकी हाइपोटेन्यूज इक्वल होते हैं और एक एक साइड इक्वल होती है, तो हम कहते हैं वो ट्राइंगल्स आपस में इक्वल है। और इसको कहते हैं एच एस इज
कांग्रुएंट टू एच एस, वतर ज़िला मुतमासल वतर ज़िला। तो मुसलसल मुतमासल होगी, उनके ये ज़िले मुतमासल होंगे। इसकी दलील देंगे कि कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स ऑफ कांग्रुएंट ट्राइंगल्स, चूँकि ट्राइंगल कांग्रुएंट है इसलिए इनकी ये साइड भी आपस में क्या होंगी, कांग्रुएंट होंगी। तो ये नंबर वन आ गया, ये नंबर वन। अब देखें ये ए एच जो है, ये ए बी का हाफ है, क्योंकि आपने ओ एच क्या ड्रा किया है, परपेंडिकुलर ड्रा किया ना। तो सेंटर से अगर किसी कार्ड के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रा करें तो वो उस कार्ड को हाफ करता है। ये थ्योरम आप साबित कर चुके हैं, तो इसका आगे यूज़ करना है। तो लेकिन ये मेजरमेंट ए एच जो है इज इक्वल टू हाफ ऑफ मेजरमेंट ए बी, इसकी दलील आप देंगे, रीज़न इसकी देंगे कि ओ एच जो है परपेंडिकुलर है ए बी के ऊपर। अगर परपेंडिकुलर है तो ये इसको हाफ करेगा, ये नंबर टू हो गया। इसी तरह ये सी के इस सी डी का हाफ होगा, मेजरमेंट सी के इज इक्वल टू हाफ मेजरमेंट सी डी, इसकी दलील देंगे कि ओ के परपेंडिकुलर है सी के डी के ऊपर, ओ के इज परपेंडिकुलर टू सी डी, ये नंबर थ्री हो गया। अब वन टू और थ्री से एक रिजल्ट हमने निकालना है। देखिए वन में लिखा हुआ है कि ए एच और सी के आपस में इक्वल है, टू में लिखा हुआ है कि ए एच जो है ये ए बी का हाफ है और सी के जो है सी डी का हाफ है। अब हाफ क्वांटिटीज चेक करें, ऊपर इक्वल हैं, ये वाली क्वांटिटीज इक्वल है। तो अगर हाफ क्वांटिटीज इक्वल होंगी तो ये पूरी क्वांटिटीज क्या होंगी, ए बी और सी डी, ये आपस में इक्वल होंगी। या आसान लफ्ज़ों में इक्वेशन टू और थ्री को चेक करें, इनकी लेफ्ट साइडें आपस में क्या है, इक्वल है। अगर लेफ्ट साइडें इक्वल है तो फिर राइट साइड्स भी क्या होंगी, इक्वल होंगी। तो इनकी राइट साइड्स आप इक्वल कर दें, वन बाई टू मेजरमेंट ए बी इज इक्वल टू वन बाई टू मेजरमेंट सी डी। इसकी दलील आप देंगे फ्रॉम इक्वेशन वन टू एंड थ्री, इसके बाद टू से मल्टीप्लाई कर दें। जब टू से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा, मेजरमेंट ए बी इज इक्वल टू मेजरमेंट सी डी। इसकी रीज़न आप लिखेंगे मल्टीप्लाइंग बाई टू, और ये आपका क्या था, टू प्रूव था। यही चीज़ आपने साबित करनी थी कि ए बी और सी डी आपस में कांग्रुएंट है। उम्मीद है आपको ये मसला समझ आ गया होगा। अल्लाह हाफिज़।